इसका उपयोग गले की खराश और खांसी में किया जाता है। कोफ्सल्स खांसी की बूंदें गाढ़े बलगम को ढीला करने में मदद करती हैं और इसकी चिपचिपाहट को कम करती हैं, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। इससे हवा को अंदर और बाहर जाने में आसानी होती है। यह बहती या भरी हुई नाक, छींकने, आंखों से पानी आने और जमाव को भी कम करता है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें। इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। धन्यवाद।